हाय दोस्तों, मैं डॉक्टर अजय सिंह। इस समय ठंडी का मौसम चल रहा है और सर्दी जुकाम खांसी की समस्या ज़्यादा हो रही है। तो आज मैं उसी के बारे में एक छोटा सा वीडियो बना रहा हूँ जो जल्द आराम हो जाएगा। दवाई भी शामिल है उसमें। आइए बताता हूँ। अगर किसी को सूखी खांसी आती हो तो उसको टस्क्यूडीएक्स सिरप आती है, उसको 10-10 ml 3 टाइम पिएं। और साथ में टेबलेट आती है डेरिफाइलिन, उसको 3 टाइम खाएं, एक एक गोली। बेटनोसाल ले सकते हैं आप 3 टाइम, एक एक गोली खाएं। और रात में मोंटा एलसी आप ले सकते हैं रात में सोते वक्त। और उसी के साथ में रात में गरारा